बवाल चीज़ है, बवाल। और इसके कॉर्नर्स भी बवाल ही हैं। ये देखो भाई कॉर्नर्स। और चाचा रिएक्शन है भाई। ये हेलमेट मेरा सही जगह लगा नहीं है, मुझे लग रहा है इसे करने। ब्लॉग तो बनानी ही थी। भाई 23 लाख वसूल है। ओ पुलिस। काफी सारे पुलिस वाले हैं। और यहाँ पे मैकेनिक भाई की दुकान है। सीधा भाई रिएक्शन है। अमित को कुछ काम था, इसके लिए बोला कि मैं रुकता हूँ, आप आगे बढ़ो। और डॉगी ओ बूम बूम। कॉर्नर है ना, गाड़ी एकदम से सर पे आती है। और अपने लेन से नहीं चलिएगा तो कब किधर घुस जाइएगा कोई ठीक नहीं है। ओ बेटे भाई हाथ से गाड़ी छूटती है। सुनो भाई, फील द साउंड। ओ नो नो नो। UK 04TA 9543 टाटा सुमो गोल्ड। हेलमेट पता नहीं बरोबर बैठा नहीं है, क्या है। ओह क्या व्यू है भाई, ये देखो। ओवरटेक कर ही नहीं सकते भाई, यहाँ पे ओवरटेक करना मतलब देख रहे हो, व्यू देखो भाई।
व्हीलर पे पीवीसी पाइप ढो रहे हैं भाई, और क्या चाहिए। सांस ले रही है भाई गाड़ी, सांस। ये देखो भाई, यहाँ का व्यू देखो। देखो आप लोगों के लिए मैं थोड़ा रुका हूँ, देखो व्यू। वो जैसे माचिस की डब्बी होती है वैसे बिल्डिंगें दिख रही है भाई, बट बहुत अच्छा दिख रहा है, बहुत अच्छा। गुड यार। मौसम भी अच्छा है, जगह भी अच्छा है, गाड़ी भी अच्छी है। और यहाँ पे पहाड़ पे कुछ भाई लोग फोटोग्राफी करते हुए। वैसे गाड़ी से मैं उत्तराखंड, मतलब पूरे उत्तराखंड में घूम रहा हूँ, लेकिन पुलिस का कहीं कोई लफड़ा नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है भाई। इधर नैनीताल से होते हुए मैं आया हूँ, दिल्ली से हल्द्वानी आया, हल्द्वानी से नैनीताल के रास्ते में अल्मोड़ा शहर में आया हूँ। अल्मोड़ा मतलब समझिए ना, छोटा सा शहर है उत्तराखंड का। असली मज़ा तो तब आएगा जब भाई इसमें मैं बिजली मारूंगा और मारूंगा एक दिन जरूर। बिजली तो मारनी ही है भाई। ज़िंदगी का पहला सुपर बाइक है मेरा, तो मैं सोचता हूँ इसको पहली सर्विसिंग तक थोड़ा इसको चलने देता हूँ, समझता हूँ इसको, चलने क्या देता हूँ, समझता हूँ इसको। देख रहे हो भाई, बूम से निकलती है। ओवरटेक करूँ क्या? नहीं नहीं नहीं, नो। भाई ने रास्ता दिया। थैंक यू। रानीखेत कौसानी। गाड़ी को घुमाने में थोड़ा इसका रेडियस थोड़ा लंबा है तो। और यहाँ पे कुछ भाई लोग हैं जो 350 से है। बुलेट क्लासिक मेरे पास भी है, बट मेरे पास रेड वाली है। बुलेट का एक अलग ही मजा है भाई, बुलेट बुलेट है। लेकिन अपने पास तो दोनों है, बुलेट भी है, सुपर बाइक भी है, और सुपर बाइक में भी 10R। भाई किस्मत वाले को ही मिलते हैं भाई। मैं तो किस्मत वाला हूँ, हनुमान जी का कृपा है मेरे ऊपर, ये बात तो सही है भाई। देखो ये व्यू देखो, मतलब हरे हरे पहाड़ है और इस पे देवदार पता नहीं किस चीज़ का पेड़ है, मालूम नहीं मुझे। अरे रे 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 रे, क्या हो गया? व्हाट इज दिस?